दोस्तों ट्रेन में सफ़र करते वक्त आपने कई रेलवे क्रॉसिंग देखी होगी, लेकिन क्या आप डायमंड क्रॉसिंग के बारे में जानते हैं। नागपुर में एक ऐसा क्रॉसिंग है जिसे डायमंड क्रॉसिंग के नाम से जाना जाता है, जो चारों दिशाओं की ओर से आने वाली ट्रेनों को क्रॉस करता है। यह भारत का एकमात्र ऐतिहासिक डायमंड क्रॉसिंग है। डायमंड क्रॉसिंग में डबल रेलवे लाइन एक दूसरे को क्रॉस करती है। यह बताया जाता है कि नागपुर में पहले से 2 डायमंड रेलवे क्रॉसिंग था, लेकिन ट्रेनों के परिचालन में ज्यादा दिक्कत आने से एक डायमंड क्रॉसिंग को हटा दिया गया है। मध्य रेलवे के अधिकारी का कहना है कि परिचालन में यह डायमंड क्रॉसिंग उपयोगी नहीं है और इसके चलते कई परेशानियां आती हैं, लेकिन यह देश का एकमात्र ऐतिहासिक क्रॉसिंग होने के कारण रेलवे ने इसे नहीं हटाने का फैसला किया है। दोस्तों यह फैक्ट अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।